नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एमपी गोट फार्म में। लेके आया हूँ आपके लिए आज कटिंग नोट 130 बकरों का। जो भी भाई नहीं है वो मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दे, बाजू में बेल आइकन है उसको दबा दे। होगा क्या, जो अगली वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन और जानकारी आपको मिलती रहेगी। इनका बॉडी वेट है 20 से 30 केजी के बीच में। ये कटिंग माल है, 120 बकरों का लोट है। जिस किसी भाई को चाहिए तो मेंबर भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर शो हो रहे हैं, जिस किसी भाई को चाहिए तो कांटेक्ट करें।